हेलो फ्रेंड्स, तो मिम्स और साउंड इफेक्ट आपको एक ही जगह मिल जाएगा 500 से भी ज्यादा, और उसे मैं डाउनलोड करके भी दिखाऊंगा और डाउनलोड करना भी सिखाऊंगा। तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो सबसे पहले गूगल ओपन कर लेना है और सर्च करना है माई इंस्टेंस। फर्स्ट पर जो ऑप्शन दिख रहा है उस पर क्लिक करना है। यहाँ आपको मिम्स और साउंड इफेक्ट दिख जाएगा। मैं इसे क्लिक करके दिखाता हूँ। इसे डाउनलोड करना भी बताऊंगा। अब ऊपर में सर्च का आइकन दिख रहा है, उस पर क्लिक कर देना है और लिखना साउंड और सर्च कर देना। फिर सब साउंड इफेक्ट्स आ जाएगा। इसे मैं बजा कर दिखाता हूं। अब इसे डाउनलोड करते हैं। साउंड इफेक्ट के नाम पर क्लिक करना है, फिर ऊपर करना है डाउनलोड MP3 पर क्लिक करना। देखो ऊपर डाउनलोड हो गया। आपको एक और दिखाता हूं। तो इसी तरह से डाउनलोड करके अपने वीडियो में यूज कर सकते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।